एक गांव में एक मुर्गा रहता था जिसका नाम था चंपा। गांव वाले रोज सुबह उसकी बांग से उठते थे। लेकिन एक दिन गांव के चौधरी साहब ने शहर से एक महंगी अलार्म घड़ी मंगवाए और कहा, अब मुझे मुर्गा नहीं चाहिए, ये घड़ी मुझे जगाएगी। चंपाक को बहुत गुस्सा आया। अगले दिन सुबह अलार्म बजने से 2 मिनट पहले ही चंपाक चुप कैसे गया, घड़ी को चोंच मारी और पानी की बल्टी में फेंक दी। अब रोज सुबह अलार्म बैंड, लेकिन चंपक की बांग गूंजे, कुकरू कू। चौधरी जी उठू, घड़ी तो मर गई। पूरा गांव हंसी से लूटपोट और चंपक बन गया। देसी अलार्म हीरो। प्लीज लाइक सब्सक्राइब कर दें।